हे गाइस, स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो में। सो ये है अपने नीतीश भैया। तो ये हमारा एक सिस्टम है, तो इसको फिर से पूरा असेंबल किया जाएगा। आज आपको बताया जाएगा किस तरह से एक सिस्टम है। अपग्रेड है भाई। ओके, इसको अपग्रेड कर रहे हैं हम, जिसमें बहुत सी चीज़ें लगाई जाएगी, जैसे बिल्कुल नया सिस्टम बनता है। ठीक है, गाइस ये भाई सिस्टम है जिसका कुछ टाइम पहले हमने सप्लाई चेंज किया था, कस्टमर ने रिविजिट किया है। सप्लाई पे फोकस करो। ये नया सप्लाई लगाया गया है। मतलब वो चेंज कर रहे हैं, पहले उसमें वाली सप्लाई लगी थी। तो ये है, तो अभी गाइस पूरा हो चुका है, ऑलमोस्ट हमने सेटअप कर दिया है। ये बढ़िया से लगा देना आपको ना। मेमोरी लगाने के बाद ये जो पॉइंट है, ये जो रैम है इसके, ये ना प्रॉपर लगना चाहिए इसको। तो अब हम प्रोसेस इंस्टॉल करेंगे इसमें। तो गाइस ये बड़े खतरनाक बंदे प्रोसेसर सीपीयू के नीचे डाल देते हैं। गाइस ये फर्स्ट प्रोसेसर इधर ढूंढ रहे थे, और ये प्रोसेसर इसको यहाँ पे लगाया जाएगा। कुछ इस तरह से इंस्टॉल किया जाएगा। इस तरह से आपको लगा देना है, और ऐसे इसका एक हो जाएगा। और इसके ऊपर सीपीयू फैन लगेगा। सबसे पहले इस पर क्या लगेगा? और ये ग्लू है गाइस, इससे ना नहीं है ना, ये सीपीयू ना ठंडा रहेगा। ये पेस्ट है भाई, ये पेस्ट है। ठीक है, ये लगाना है इसके ऊपर। अब इसके ऊपर कहते हैं थर्मल पेस्ट। और इसके ऊपर लगेगा आपका सीपीयू फैन। सीपीयू फैन लगेगा ऐसा। अब सीपीयू फैन को अच्छे से फिट किया जाएगा। इसमें नहीं लॉक होते हैं, ये लॉक लगाने के लग जाते हैं। लास्ट वाला तो लॉक हो चुका है। गाइस ये वाली वीडियो अब इसकी सप्लाई देखी जाएगी। लॉक हो गया है। चेक करना है कि प्रॉपर्ली लॉक हुआ है या नहीं। एंड देन वी कनेक्ट। सप्लाई जुड़ जाएगी। उसकी पावर है। अरे मैंने दिखाई है। गाइस इसमें कुछ एक पिन होती है छोटी छोटी सी ना, वो पिन में आराम से देखनी होती है कि टूट जाती है ना, तो ये आराम से इसमें ज़्यादा काम नहीं था करने को, इसमें सिर्फ प्रोसेस लगाना था। अब देंगे तो अब हम देंगे सप्लाई, ये लगा दीजिए। डीजे के इधर कनेक्ट करेंगे। इसके पोर्ट पहले चेक करने हैं, उनको सीधे नहीं करना है। अच्छे से चेक करेंगे। अब करेंगे इसको टेस्ट हम। तो ये आ गया स्क्रीन। तो चल रहा है सिस्टम। सो ये हो चुका है सिस्टम चालू। डेस्कटॉप में दिखा फोटो देखो। डेस्कटॉप पे आ गया है। तो गाइस इतना ही था आज के लिए, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। ठीक है, अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम। नेक्स्ट वीडियो में इसको बनाया जाएगा, इसको बताएंगे हम कि किस तरह से इसको बनाया जाएगा। ठीक है, सो इसमें क्या बाय।